राधे राधे दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ डिफॉल्ट का 810 का ग्राइंडर, जो कि 810 मॉडल है। और इसमें क्या कहते हैं 750 वॉट का इसका मोटर होता है और ब्लेड साइज इसमें 100 mm लगाया जा सकता है। स्पिनर साथ में होता है और एक कार्बन इसके साथ में होता है। 11,000 आरपीएम का होता है। ये मेड इन जर्मनी होता है। कंपनी जर्मनी की है बट इंटरनेशनल क्वालिटी है। बॉस से भी ऊपर क्वालिटी है, ये बॉस से भी ज्यादा महंगा माल है ये। क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है। इसके साथ एक सेफ गार्ड दिया जाता है, एक इसका स्पैनर होता है। वायरिंग और लुक वाइज बहुत ही अच्छा होता है। आप लोग किसी भी भाई को अगर खरीदना है तो ये ऑनलाइन के दामों से मैं सस्ता दूंगा, और जो भी आपके रिटेलर होंगे आसपास में उनसे हमेशा सस्ता दूंगा मैं आपको।